अ हेल्थ रेनबो प्राइवेट लिमिटेड ग्रुप ऑफ कंपनी। क्या अदरक सर्दी और खांसी से राहत दिलाने में कारगर है? हाँ, अदरक सर्दी और खांसी में बहुत फायदेमंद है। इसके कई गुण हैं। सूजन कम करे, ये गले की सूजन और दर्द को कम करता है। कीटाणु मारे, इसमें ऐसे गुण होते हैं जो सर्दी और गले के इन्फेक्शन पैदा करने वाले कीटाणुओं से लड़ते हैं। कफ बाहर निकाले, ये बलगम को पतला करके बाहर निकालने में मदद करता है, जिससे बंद नाक और छाती को आराम मिलता है। आप अदरक की चाय बनाकर, शहद के साथ या कच्चा अदरक चबाकर इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। फॉर मोर इन्फॉर्मेशन विजिट अस ऑन www.healthyvedics.com। अ हेल्थ रेनबो प्राइवेट लिमिटेड ग्रुप ऑफ कंपनी। थैंक यू।